तो हाय व्यूअर्स, मैं हूँ विक्टर और आज आपको दिखाऊंगा मेरा खुद का पेट शॉप जिसका नाम है K2 नर्सरी एंड पेट शॉप। ये आप गूगल मैप में भी सर्च कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं सारे के सारे पेट आज नहीं दिखाऊंगा। इस वीडियो में सिर्फ बर्ड्स दिखाऊंगा, क्या कौन कौन सा बर्ड्स यहाँ पर उपलब्ध है और कौन कौन सा बर्ड्स आप यहाँ पर आकर खरीद सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं।